ओम श्री गणेशाय नमः। आज खांसी, बुखार, बंद नाक का खुलना, सर दर्द और गले में खराश तथा इम्यूनिटी पावर के लिए रामबाण, या तो इसे टॉफ़ी कह लीजिए या तो घरेलू दिव्य औषधि कह लीजिए। मात्रा इस प्रकार से है कि तुलसी का पत्ता 2 मुट्ठी तथा शत गिलोय 20 ग्राम, अदरक 50 ग्राम, मुलेठी 10 ग्राम, शत पुदीना 10 ग्राम, भुनी फिटकिरी 10 ग्राम। इसमें लेमन ग्रास मिलाना, 1 पत्ता या नींबू का 1 पत्ता इसमें डालना है। सभी को मिक्स करके आप थोड़ा पानी मिला करके पेस्ट बना लें, लुगदी जैसा हो जाएगा। इसमें एक कपड़े से या छन्नी से छान लें और 1 किलो मोटी धागे वाली मिश्री को 1 कप पानी में डाल करके इतना पकाएं कि वह एक तार अर्थात चाशनी बन जाए। उसमें इसको डाल दें। डालने के बाद थोड़े 3 मिनट या 5 मिनट हल्का कढ़ाई में डाल करके इसे चलाएं। चलाने के बाद क्या करेंगे, थोड़े देर के बाद इसको किसी बड़े पात्र में छानना है। छानने के बाद बतासे जैसे छोटे छोटे बन जाएगा तो इसको आप रख लें। रखने के बाद बच्चे, वृद्ध, बालक सबको एक एक बतासा गर्म पानी या वैसे ही स्वाद में अद्भुत होगा, आप दे सकते हैं। इससे बंद नाक तो खुलेगी, खांसी, बुखार और अन्य चीज़ों में लाभकारी तो रहेगा। दूसरी बात यह है, शरीर की चुस्त और दुरुस्त बनेगा। और नज़र के लिए तो यह रामबाण औषधि है। इसको प्रयोग करने के बाद आप इतना तो ज़रूर कहेंगे कि हाँ, यह आयुर्वेदिक गुण की क्या दिव्यता है। बोलिए सियावती रामचंद्र की जय।